फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो यहाँ हो रही है बारिश और मैं हूँ जिम जाने के लिए रेडी और मुझे आ रही है हिचकी ने कर दिया है परेशान। बारिश पड़ रही है और जिम कैसे जाएं समझ में नहीं आ रहा। और ये है मेरे दोस्त की सिया सीड जो मैंने मतलब कि लोकल दुकानों पे जो 200 ग्राम का डिब्बा जो है मिलता है 200 रुपये का, और ये आधे किलो के 2 डिब्बे हैं जो कि मिले हैं 251 का। तो कितना फ़ायदा है इनमें। तो ये मैं लेके जाने वाली हूँ जिम। जिम जा रहे हैं जिम। तनिष कहाँ है? छतरी आ गई है और हम निकल रहे हैं जिम के लिए। बारिश हो रही है। तनिष कहाँ है? पता ना क्यों खेल जाओ। छतरी में जिम और हिचकियाँ कंटिन्यू रेडी। तो रास्ते में है, हम रोक देंगे वीडियो। तो वो जो सिया सीड्स थी वो घर पे भूल गई है और मेरा लड़का गया लेने। मैं यहाँ पे मंदिर पे रुक गई हूँ और हिचकियाँ जो है कंटिन्यू चल रही हैं मेरी। और रोड हो रही है ख़राब। मेरा लड़का गया लेने, पता नहीं कब तक आएगा। अभी तक भी नहीं आया। आ गया। क्या लेके चल पन्नी पकड़। चल वैसे तो बेकार ही आ रहा है बारिश में। तो हिचकी मुझे कंटिन्यू बनी हुई है और जिम हम पहुंच जाएंगे। छोटी मोटी गलियों में को गुजर के हिचकी आ ही रही है। तो मैंने उतार दी अपने ऊपर से छतरी।
बहुत छोटी छोटी गलियाँ हैं ये देखो। यार हिचकी तो बंद नहीं हो रही, जिम में जाके पानी पीना पड़ेगा। बस जिम आने वाला है, ज़्यादा दूर नहीं है। और मुझे बैठने का टाइम बिल्कुल नहीं था कि मैं घर पे बैठ के हिचकी वीडियो बनाऊं। जिम आने वाला है, आजा, आ गया जिम, आजा जिम जल्दी। जिम आ गया हमारा। ऐसी खड़ी करती है छतरी। और अब जो पहुंच गई हूँ मैं जिम, और अपना मुझे सारी वीडियो जो है म्यूट करनी पड़ी है यहाँ से। क्या हुआ ना, मैंने अभी वीडियो अपलोड कर दी थी, उसके बाद जो है ना मतलब वीडियो अपलोड कर दी मैंने, उसके बाद जब मतलब पब्लिक करने का वो आया ना, मैंने देखा पब्लिक करती हूँ, टाइटल वगैरह सब डाल दिया, जब देखा वो उस पर आ गया कॉपीराइट क्लेम, क्योंकि जिम में चल रहे थे सॉन्ग, तो कॉपीराइट क्लेम। तो अब जो है वीडियो मैं दोबारा अपलोड कर रही हूँ। तो यहाँ से मैंने पूरी वीडियो जो है म्यूट कर दिया। मैंने फ्रेंड को उसकी चिया सीड दे दी, जो मैंने मीशो से ऑनलाइन शॉपिंग की थी, मीशो से मंगाई थी। और यहाँ पे मैं बात भी कर रही थी कि मैं पानी पी रही हूँ क्योंकि मुझे जिम करनी है, और पानी पीते के तुरंत साथ ही मेरी जो है हिचकियाँ बंद हो जाती है। तो मेरी हिचकी जो है बंद हो गई है। फिर मेरे लड़के ने मुझसे ले लिया था मोबाइल कि मम्मा मैं मोबाइल चलाऊंगा, मैंने कहा ठीक है ले ले। और यहाँ पे मैं पसीने में बुरी तरीके से भीग गई हूँ। मेरे चेहरे पे जो इस टाइम पे बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुका है, क्योंकि मैं हरिद्वार वगैरह घूमने गई थी उससे। तो व्लॉग पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें, और नेक्स्ट वीडियो जो हिचकी की आएगी ना, वो प्रॉपर घर पर बैठ कर बनाऊँगी मैं। और थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो, बाय बाय।